Hello students, in this class we are going to take a new chapter. The name is The Birth of Khadi and this chapter is written by M.K. Gandhi. This is a short essay on Khadi, how to product a Khadi in the starting. Let's begin first with a little introduction of M.K. Gandhi. M.K. Gandhi means यहाँ पे मोहनदास करमचंद गांधी was born in 1869, officially recognized as the father of nation. He was popularly known as Bapu. He chose truth, non-violence as the chief weapon against the British rule in India. Gandhiji's peaceful battle and boldness revolution helped India gain independence. Called to bar in 1891, he practiced at the Mumbai High Court and South Africa. He laid the foundation of Indian National Congress in 1894, after which he identified himself with the cause of Indian independence movement. From 1915 till 1948, he completely dominated Indian politics. That means in this time, in this phase of time, the name of Gandhi and as a major leader of politics, he shown that time. He died at the hand of a fanatic. Panting that here the means of this Kattarpanthi, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, name है उनका नाथुराम गोडसे. In 1948, hardly a year after independence, he was the living embodiment of truth and non-violence. के लिए उनको जाना जाता है truth के लिए, non-violence के लिए. He was not only an ardent सोशल वर्कर, अरेंट मीन्स यहाँ पे है उत्साही, सोशल वर्कर एंड एस्पायरिंग टीचर, बट आल्सो वन ऑफ द ग्रेटेस्ट इंडियन राइटर ऑफ इंग्लिश, यानी इंग्लिश में भी उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं. इन दिस एक्सट्रैक्ट, इसी ही एक्सट्रैक्ट मीन्स है अंश में, फ्रॉम हिज ऑटोबायोग्राफी से जो उनका लिया गया है, ही सेज द मेन ऑब्जेक्ट बिहाइंड द बर्थ ऑफ खादी वॉज टू enable Indians to be clothed in clothes manufactured by their own hand. That means khadi ka jo purpose tha wo kya tha, Indians ko enable karna ki wo khud ke clothes khud manufacture kare on their own hands, khud ke apne haathon se. Now come to the chapter. I do not remember to have seen a handloom or a spinning wheel. हैंडलूम्स जो हिंदी में बोलते हैं हम इसको हथकरघा, हथकरघा, एंड जो स्पिनिंग होता है इसको हम चरखा. व्हेन इन 1908 आई डिस्क्राइब इट इन हिंद स्वराज इज द नेम ऑफ न्यूज़पेपर ऑफ एमके गांधी एज द पैनेशिया. पैनेशिया मीन्स यहाँ पे जो है एक सॉल्यूशन, और इन वर्ड मीनिंग में कहे तो रामबाण जिसको हम बोलते हैं. फॉर द ग्रोइंग पॉपुलरिज्म ऑफ इंडिया, इसका मतलब होता है गरीबी इन इंडिया. इन दैट बुक आई टुक इट एज अंडरस्टूड दैट एनीथिंग दैट हेल्प इंडिया टू गेट रिड ऑफ ग्रीन विंग, दैट मीन्स है क्रशिंग. क्रशिंग मतलब किसी चीज को क्रश करके जो तोड़ना है उसके लिए आता है. क्रशिंग पॉवर्टी, यानी पॉवर्टी को क्रश करना, तोड़ना. ऑफ हर मॉसेस वुड बी इन द सेम प्रोसेस आल्सो एस्टेब्लिश स्वराज. इवन इन 1915 व्हेन आई रिटर्न टू इंडिया फ्रॉम साउथ अफ्रीका, आई हैव नॉट एक्चुअली सीन ए स्पिनिंग व्हील. तब तक उन्होंने कोई भी स्पिनिंग व्हील नहीं देखा था. व्हेन द सत्याग्रह आश्रम वॉज फाउंडेड इन साबरमती, वी इंट्रोड्यूस अ फ्यू हैंडलूम्स देयर. सबसे पहले इंट्रोड्यूस कहाँ किया गया, सत्याग्रह आश्रम में, साबरमती में इंट्रोड्यूस किया गया. किसको, जो हैंडलूम्स हैं उनको.
But no sooner had to be done this than we found ourselves up against difficulties. What type of difficulty? All of us belong to either to the liberal professions or the businessmen. That means वो कुछ भी liberal जो profession है उससे related थे जिन्होंने इसको establish किया साबरमती पे जो आश्रम को and business से related है. That means there is no anyone who knows about the handlooms and spinning. Not one of us was an artisan. Artisan then means है यहाँ पे कारीगर या दक्ष होना किसी चीज़ में उसके लिए है. We needed a weaving expert. That means they are required a weaving expert to teach us to weave before we could work the looms. यानी जो हथ कर रहे हैं उनमें काम करने से पहले उनको ये अच्छे से जो एक्सपर्ट है वो उनको टीच करेगी कैसे काम किया जाता है उसकी वो रिक्वायरमेंट थी ज़रूरत थी. वन वॉज एट लास्ट प्रोक्यूज फ्रॉम द पालनपुर बट ही डिड नॉट कम्युनिकेट टू अस द होल ऑफ हिज आर्ट. एक तो उनको मिला था लेकिन उसने अब पूरे आर्ट को उनको नहीं बताया. बट द मगनलाल गांधी वॉज नॉट टू बी ईजिली बफल्ड. और जो मगनलाल गांधी हैं उनको ईजिली बफल्ड यानी ठग पाना बड़ा मुश्किल था. पजेस्ड ऑफ ए नेचुरल टैलेंट फॉर मशीन्स वी ही वॉज फुली एबल टू मास्टर द आर्ट बिफोर लॉन्ग एंड वन आफ्टर अनदर सेवरल न्यू वीवर्स वर ट्रेंड अप इन आश्रम. और धीरे धीरे आश्रम में जो न्यू ट्रेन वीवर्स हैं उनको ट्रेन किया जाने लगा. द ऑब्जेक्ट दैट वी सेट बिफोर आवर सेल्फ वॉज टू बी able to clothe ourselves entirely in the cloth manufactured by own hands. We therefore further with discarded the use of a meal wove cloth. तो इसके लिए क्या करना होगा जो meal में जो cloth बन रहा है उसको हमें क्या करना होगा discard करना होगा. That means उसका हमें बहिष्कार करना होगा या reject करना होगा. All the member of ashram resolved to wear हैंड वूवन क्लोथ मेड फ्रॉम इंडियन यार्न ओनली. और इसके लिए क्या किया गया आश्रम में जो काम करने वाले मेम्बर्स थे उन्होंने रिजॉल्व लिया यानी उन्होंने प्रण लिया किस चीज़ का कि वो केवल इंडियन जो यार्न से बने हुए जो इंडियन जो हथकरघे से बने हुए कपड़े हैं उन्हीं को ही वो पहनेंगे. द अडॉप्शन ऑफ दिस प्रैक्टिस ब्रॉट अस ए वर्ल्ड एक्सपीरियंस. It enabled us to know from direct contact the condition of life among the weavers. इससे क्या हुआ जो weavers की lives थी उनके बारे में हमें पता चलने लगा. The extent of their production और उनका जो production है वो उसमें भी बढ़ोतरी हुई progress हुई. The handicaps in the way of their obtaining their yarn supply. The way in which they were being made victim of fraud. And lastly the ever growing independence. और ऋणी होता है इसका मतलब जो वीवर्स को प्रॉब्लम्स फेस की जाती थी कई सारी वो चीज़ें उनके सामने आई किस तरह से उनको फ्रॉड किया जाता था किस तरह वो ऋणी हो जाते थे वो सब चीज़ें उन्होंने महसूस करी. वी वर नॉट इन पोजिशन टू इमिडिएटली टू मैन्युफैक्चर ऑल द क्लोथ फॉर आवर नीड्स. जितना भी नीड था उसके लिए क्लोथ मैन्युफैक्चर करना दिस इज़ अ नॉट पॉसिबल टास्क. द अल्टरनेटिव देयरफॉर वाज टू गेट आवर क्लोथ सप्लाई फ्रॉम हैंडलूम वीवर्स बट रेडीमेड क्लोथ्स फ्रॉम इंडियन मिल्स वाज नॉट इजीली ऑब्टेन्ड ईदर फ्रॉम द क्लोथ डीलर्स और फ्रॉम द वीवर्स देमसेल्फ. ऑल द फाइन क्लोथ वोवन बाय वीवर्स वाज फ्रॉम फॉरेन यार्न. जो भी बेस्ट क्लोथ थे जो फाइन क्लोथ थे वो फॉरेन यार्न में जो वीवर्स हैं उनके द्वारा वो किए जाते थे. सिंस इंडियन मील्स डिड नॉट दिस इज अ मील मील्स डिड नॉट स्पिन फाइन काउंट्स. जो इंडियन जो मील्स हैं जो कारखाने थे वो इतना फाइन जो क्लोथ है उसको स्पिन नहीं करते थे. रिमेनिंग वी आर कंटिन्यू इन आवर टुमारोज क्लास.